ये आदमी इसके ऊपर गंदा पानी डालकर भाग जाता है। दरअसल ये लोग यहाँ निकाह करने आए होते हैं। फिर ये लोग उसको पकड़ने जाते हैं, लेकिन वह छिप जाता है। फिर यह आदमी अपना कपड़ा बदलने के लिए जाता है। तब वही आदमी आता है और उसका कपड़ा चुरा कर लेकर भाग जाता है। और उसके साथ क्या होता है, लेकिन आगे देखने से पहले जन्नत और स्वर्ग माँ के कदमों में है। इस बात को मानने वाले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव मोम जरूर लिखेंगे। और वही कपड़ा पहन कर आता है और उसकी दुल्हन से निकाह कर लेता है और दुल्हन को ले जाता है और इस आदमी को बड़ा सदमा लगता है।